ये हम डुंगेश्वरी पहाड़ की चढ़ाई चढ़ते हुए इस समय यहाँ काफ़ी पर्यटक और विदेशी टूरिस्ट भी आए हुए हैं और इस जगह पर खासकर हनुमान जी का राज्य है। मोबाइल हो या कोई भी खाने पीने की वस्तु हो, अगर काफ़ी सावधानी से नहीं पकड़ा गया तो ये लोग झपट्टा मारकर छीन लेते हैं। आप देख सकते हैं इनका पूरा झुंड इन लोगों के पूरा का पूरा झुंड यहाँ पर है। चारों तरफ यहाँ पर इन लोगों का साम्राज्य है। और इस ऊंचाई पर चढ़ने के लिए आप देख रहे होंगे इस लिफ्ट का निर्माण हो रहा है जो बहुत जल्द ही शुरू होगा। नीचे से ऊपर तक आने के लिए लिफ्ट का मार्ग बनाया जा रहा है और ये डुंगेश्वरी पहाड़ का अद्भुत नज़ारा। ये देखिए यहाँ से लिफ्ट का निर्माण किया जा रहा है यहाँ से नीचे तक के लिए। और यहाँ हर जगह पर यहाँ पेड़ों की डालियों पर भी जगह जगह हनुमान जी बैठे हुए देख सकते हैं आप। वहाँ यहाँ पर वीडियो बनाना भी बहुत संभल कर पड़ता है, अन्यथा मोबाइल छिनाने का डर रहता है इन लोगों से। ये हम पहुंच रहे हैं और पहुंचने वाले हैं डुंगेश्वरी माता मंदिर के नज़दीक। आप देख सकते हैं चोटी को जहां हमें पहुंचना है। और अब डुंगेश्वरी माता मंदिर परिसर में प्रवेश करते हुए यह सनातनियों का और बौद्धों का दोनों का ही तीर्थ स्थल है। आप देख सकते हैं और ऊपर में प्रागबोधि गुफा है जहाँ पर भगवान बुद्ध ने कुछ समय तक उस गुफा में तपस्या की थी। नेपाल से आप लोग किधर से? पटना से। पटना से यहाँ पर काफ़ी सारे टूरिस्ट और यहाँ पर ये इधर गुफा और इधर बौद्ध मंदिर आप देख सकते हैं।